रूस रु भारत को गड़ब ट्रेन केउ केउ देश देइजिब रेलपथ भारत को कौन फायदा राजी हेबे कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान। रूस को भारत पर्यंत तैयारी होई पारे एक विशाल रेल कॉरिडोर जदि योजना वास्तव रूप निये तेबे यूरोप एशिया वाणिज्यर चित्र बदली जाई पारे। रूस उप प्रधानमंत्री मराट खुसलुलिन हिंद महासागर पर्यंत सीधा सड़क रेल संजोगर संभावना खोजिबा नै संकेत देबा परे एही प्रस्ताव को नै चर्चा जोर होईछि। प्रस्तावित रूट अनुसार रेल कॉरिडोर रूस रु बाहरी तुर्कमेनिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान दे भारत रे पहुंची पारे। यह कार्यकारी हेले रूस को भारतीय बाजार रे एवं हिंद महासागर पर्यंत समुद्र पथ व्यतीत एक विकल्प भूपथ मिली पारिबो। हाथ भर्ती सोना गहना से माने तो पिंदिबे ही सेलिब्रिटी रुंपार गहना समस्तंक पाई रुंपा ज्वेलरी सब समय पाई सब बेले पिंधि हेबो। रुंपार चैलेंज वॉशेबल गोल्ड प्लेटेड गहना आपण सुनिछंती कि रुंपा ज्वेलरी वॉशेबल गोल्ड प्लेटेड गहना 6 मासर ग्यारंटी सुना धोई हेबो सोना छुई हेबो। रूस रु भारत को सामग्री आनिबा पई नुआ भूपथ खोली पारे। एहा द्वारा माल परिवहन विकल्प बढ़िबा सह भविष्यत रे समय और लॉजिस्टिक्स को खर्च कमिबार सुजोग रहिछि। एही योजना भारत, ईरान और रूस को जोड़ुथिबा INSTC सह मध्य जोड़ी होई पारे। फଳରେ रूस और एशिया मध्य रे वाणिज्यिक संजोग आहुरी मजबूत होई पारे। अफगानिस्तान सुरक्षा परिस्थिति और रेल भित्तिभूमिर अभाव एक बड़ चैलेंज। सेहीपरि भारत और पाकिस्तान मध्य रे दीर्घ दिनर तिक्तता मध्य एही प्रकल्प पई बड़ प्रश्न सृष्टि करुछि। जदिओ पाकिस्तान को ट्रांजिट फी और व्यावसायिक लाभ मिली पारे तथापि राजनैतिक सहमति हासिल करबा सहज नुहे। तेबे एबे सबठारु बड़ प्रश्न एही ट्रेन सतरे गड़िब ना केवल योजना रे रहिजिब। आगामी दिन में राजनैतिक सहमति और सुरक्षा परिस्थिति ही ए विशाल रेल कॉरिडोर भविष्यत निर्धारण करिबो। ब्यूरो रिपोर्ट ATV ओडिशा लाइव।